हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सीटो कप सिरप के बारे में। बात करेंगे, एक अच्छा सिरप है। अब बात करें तो किस कंडीशन में इसको दिया जाता है। किसी को जो खांसी हो जाती है, बलगम की खांसी हो जाती है, उस कंडीशन में इसको दिया जाता है। या फिर सूखी खांसी हो जाती है, उस कंडीशन में भी इसको दिया जाता है। या फिर उसके गले में खराश रहती है, उस कंडीशन को भी ठीक करने के लिए इसका बहुत ही अच्छा यूज किया जाता है। अब बात कर दे तो इसको लेना कैसे है। इस सिरप को खाना खाने के बाद लेना होता है और दिन में 2 से 3 बार इस सिरप को आप ले सकते हैं। 5-5 ml इसको लेना होता है। ऐसी ही छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।